दोस्तों हम दुकान से टोस्ट लेकर आ गए हैं, तो कुछ ही देर में हम चाय बनाएंगे। दोस्तों चाय के साथ में टोस्ट को खाने में बहुत बढ़िया लगता है। और इधर देख सकते हो दुर्गा शाम के समय में सब्जी बना रही है। सुबह के 4 बजे सो के उठ के देखा तो खतरनाक वाला बारिश हो रहे हैं, देख सकते हो। सुबह के 7 बजे जिंदगी में पहली बार चीला रोटी बना रहे हैं। कुछ ही देर में हम बच्चे के साथ में नाश्ता भी करेंगे। और बहुत दिनों के बाद मार्केट गए नए हैं, तो मार्केट जाने के लिए तैयार हो गए हैं दोस्तों, देख सकते हो। और झोला पकड़ के हम निकल रहे हैं। और बारिश के समय है दोस्तों, बाहर वाला किचन में हमारे गाड़ी को रख दिए। और इधर महुआ के बीज को धूप में सुखा रही है दुर्गा, तो देख सकते हो। और हम मार्केट जाने के लिए निकल गए दोस्तों, मार्केट में पहुंच गए हैं। और हम मातोश्री के साथ में शाक भाजी ले लिए दोस्तों। घर आने वाला था, अचानक बारिश हो गया। बारिश की वजह से हवा तूफान में पूरा मार्केट तबाह हो गया दोस्तों, देख सकते हो। पूरा भीग गया है, साग सब्जी बर्बाद हो गया दोस्तों। हम मार्केट से पानी आ गए हैं, देख सकते हो। पूरा भीग गया इधर पे, काफी डायरी भी पूरा देख सकते हो। और बारिश छोड़ ही नहीं